हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। तो फ्रेंड्स, ये मैंने मीशो से मंगवाया है, तो चलिए मैं इसका अनबॉक्सिंग आपके सामने करती हूँ। तो गाइज, ये मैंने ईयरबड्स मंगवाए हैं। ये मुझे 355 रुपीज़ के पड़े हैं एंड ये बिल्कुल ओरिजिनल जैसे लगते हैं। मुझे बहुत पसंद आए और साउंड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है गाइज इसकी। तो आप देख सकते हो कि इस तरह की पैकेजिंग में मुझे ये रिसीव्ड हुए थे। ये i12 TWS इसका नाम है। 355 इसकी प्राइस है और ये ब्लूटूथ पेयरिंग इसके साथ करना पड़ता है। बहुत अच्छा है। अगर आपको ये चाहिए तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो कुछ इस टाइप से है गाइस, ये आप देख सकते हो। बहुत क्यूट और बहुत छोटा सा है, मुझे बहुत पसंद आया गाइस। और इसके साथ एक USB केबल भी दिया गया है जिससे अपन इसको चार्जिंग कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड